हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं दिनेश शर्मा। आज आपको वेंटिलेटर के विषय में बताना चाहूँगा। वेंटिलेटर क्या होता है और ये कैसे काम करता है, आपको ध्यान से देखना होगा। वेंटिलेटर मशीन कैसे काम करती है, इसका कैसे उपयोग होता है। आपने वर्तमान में कोरोना वायरस के विषय में सुना होगा, और जब सुना ही है आपने तो ये भी सुना होगा कि ये जो है कोरोना वायरस के जो सीरियस पेशेंट को हॉस्पिटल में ले जाया जाता है और वहाँ पे उनको ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, मतलब सांस लेने में समस्या आती है, मतलब उनका श्वसन तंत्र की एक समस्या है ये बीमारी। तो आपने सुना होगा, ये एक अभी बड़ी न्यूज़ में चल रहा है कि वेंटिलेटर भारत में बहुत कम है। अमेरिका में आज की डेट में सबसे ज़्यादा मरीज हो गए हैं, ठीक है, और जो चीन से भी ज़्यादा मरीज हो गए हैं। और अमेरिका और पूरा यूरोप कंट्री जो वेंटिलेटर मशीन के लिए जूझ रहा है। मतलब एक मास्क जो है बल्क रूप से भारत में इसका प्रोडक्शन नहीं होता, भारत में क्या दुनिया में प्रोडक्शन नहीं होता इसका। तो भारत वर्तमान में जो है वेंटिलेटर मशीन से जूझ रहा है। और वर्तमान में यदि भारत की स्थिति भगवान ना करे यदि बहुत ज़्यादा ख़राब होती है तो वेंटिलेटर की मशीन ना होने से लोगों की स्थिति ख़राब होगी, हो सकता है कि बहुत सारी जानें भी जा सकती है। तो इसके विषय में हम आपको एक छोटा सा वीडियो में आपको बना के बताना चाहता हूँ कि क्या होती है वेंटिलेटर। वेंटिलेटर मशीन जो है, मैंने आपको फोटो लगाया, देखना है। वेंटिलेटर मशीन आपको जो है 5 से 12 लाख की मिलती है, और इस प्रकार से वेंटिलेटर की मशीन दिखती है। इसमें 2 पाइप लगे रहते हैं, और इसमें मेनली जो होता है, इसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है जो पेशेंट को, वो दी जाती है, और स्वच्छ हवा की ज़रूरत होती है, वो दी जाती है। तो 2 पाइप लगे होते हैं, एक पाइप से ऑक्सीजन और दूसरे से हवा, एयर की जो सप्लाई की जाती है। बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि ये 3 लाख से, कहीं 4 लाख से लेकर 12 लाख से और भी महंगी मशीन होती है। इसलिए आपने देखा होगा कि जैसे वेंटिलेटर का नाम आता है, आईसीयू का नाम आता है, तो सभी लोग डर जाते हैं कि अरे भाई अब तो बहुत ज़्यादा महंगा उपचार होने वाला होगा, ठीक है, क्योंकि वेंटिलेटर मशीन ही महंगी है और इसको एक अच्छे एसी रूम में रखा जाता है। इसकी देख रेख थोड़ी महंगी है, इसलिए इसका चार्जेस बढ़ जाते हैं। तो आपने देखा होगा कि जो भी वेंटिलेटर वाला रूम रहता है या आईसीयू रूम होता है, वो उसके चार्जेस बहुत महंगे हो जाते हैं। और ये आपको चित्र में दिख रहा है कि एक डॉक्टर जो है पूरी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट से रेडी होके, पूरा किटअप होके एक मरीज को तैयारी कर रहा है कि कैसे उसको आईसीयू में, आईसीयू उसको सॉरी उसको कैसे वेंटिलेटर में रखें और किस तरीके से उसके फेस में मास्क लगाएं, उसकी तैयारी कर रहा है। लाइफ सेविंग टेक्निक्स में ये आईसीयू कहलाता है, जैसे क्रिटिकल केयर यूनिट, इंटेंसिव केयर यूनिट, नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट। आपने ये सब चीज़ें सुनी होगी, सीसीयू और आईसीयू, नियोनेटल सीआईसीयू, ये टर्म सुना होगा आपने। आईसीयू इसको कहते हैं कि क्रिटिकल केयर यूनिट। इसमें क्या होता है ये आप देखते हैं आगे चल के। ये चित्र के माध्यम से आपको दिख रहा होगा कि दो आपको यहाँ पे पाइप लगे हुए हैं, और इसके ये मुंह में मास्क के माध्यम से मुंह में लगाए जाते हैं। दोनों पाइप का मैंने बताया आपको। और ये मशीन के ऊपर एक इस प्रकार का डिस्प्ले बोर्ड रहता है, और डिस्प्ले बोर्ड में जो उसका मशीन बताते रहती है कि क्या है, उसमें कौन कौन से मोड होते हैं और ये मशीन किस चीज़ के लिए काम करती है, उसकी और डिटेल आगे चलते हैं। वेंटिलेटर का बेसिक जो मॉडल है, यहाँ पे कुछ मैंने आपको एक चित्र के माध्यम से बताया है कि उसमें आर वी टी और F2 पीप होता है। हाई और लो प्रेशर दिया जाता है मशीन के माध्यम से। आर वी टी और F2 पीप का जो निर्धारित मात्रा होती है उसका कितना होना चाहिए, आर वी टी कितना होना चाहिए, F2 कितना होना चाहिए, O2 कितना होना चाहिए, पीप कितना होना चाहिए, वो सब दिया है। तो हाई प्रेशर और लो प्रेशर ये दोनों मेंटेन करती है ये मशीन। आगे चलते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो मशीन की एक खास विशेषता होती है कि 3 सर्किट होते हैं। एक तो इसको पावर का सर्किट होता है, लगाना पड़ता है, एक O2 ऑक्सीजन के लिए सर्किट लगाना पड़ता है, और एक एयर के लिए लगाना पड़ता है। इसका मतलब ये मशीन जो होती है एयर जनरेट करती है, दूसरा ऑक्सीजन सिलेंडर होता है, एक सिलेंडर के माध्यम से वो सप्लाई होती है। इस मशीन के को एक ऑक्सीजन सिलेंडर की भी ज़रूरत होती है, और एयर के लिए एयर बनाने की एक मशीन होती है, वो एयर कंप्रेसर से एयर बनती है, और एक इलेक्ट्रिक करंट चाहिए, तो वो तीनों इस प्रकार से लगाया जाता है, तब ये मशीन काम करती है। इसके बाद जो डिस्प्ले यूनिट है उसमें डिस्प्ले होने लगता है सारी चीज़ें। आगे चलते हैं। ये मशीन का ही भाग बताया हूँ मैंने, कैसे पाइप लगाया जाता है। और ये इस प्रकार से डिस्प्ले यूनिट होता है, और डिस्प्ले यूनिट में आर टाइड वॉल्यूम, पीप और
FiO2 ये दिखाया जाता है। ये 4 इसके क्राइटेरिया है, 4 प्रकार की जानकारी इसमें दी जाती है और ये इसके मोड कहलाते हैं, RR, टाइड वॉल्यूम, पीप और FiO2। अब आगे इनकी और डिटेल चाहते हैं कि टाइड वॉल्यूम क्या होता है। टाइड वॉल्यूम जो मेनली होता है एयर डिस्प्लेस बिटवीन नॉर्मल इनहेलेशन एक्सहेलेशन, मतलब सांस को लेना और छोड़ना दोनों का इसका जो मेन काम है वो दिखाता है, टाइड वॉल्यूम दिखाता है इसका। और टाइड वॉल्यूम का जो इंस्पायरेशन का रेट क्या होता है वो भी इसमें दिया हुआ है कि आपने देखा होगा कि जो मरीज होता है वो ऑक्सीजन, मानव जो होता है ऑक्सीजन लेता है और छोड़ता है। तो जब व्यक्ति सीरियस हो जाता है तो उसको ऑक्सीजन लेने में समस्या आती है, तब ये टाइड वॉल्यूम बताता है कि मरीज को कितनी ज़रूरत है ऑक्सीजन, कितनी एयर की उसको ज़रूरत है। तो ये एयर और लंग्स का वॉल्यूम बताता है ये जो टाइड वॉल्यूम। दूसरा है पीप, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। ये पीप जो है इसके काम में आता है, खासकर ये लंग्स का एल्वियुलर प्रेशर का दिखाता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट करता है, दोनों तरफ का ये प्रेशर बताता है पीप। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। FiO2, परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन इन द एयर मिक्सचर। ये मशीन की खास विशेषता ये है कि इसमें ऑक्सीजन का और एयर का दोनों को मिक्सचर करता है। इस मशीन में एक बॉक्स भी लगा होता है, वो दोनों को मिक्सचर करता है कितनी शरीर की ज़रूरत होती है। क्योंकि मशीन पूरी हाईटेक होती है और कंप्यूटराइज्ड होती है मशीन, तो ये दोनों अपने आप ही ये चीज़ें तय करती है कि किसी व्यक्ति सीरियस यदि कोई पेशेंट है तो उसको कितना प्रेशर का ऑक्सीजन और एयर चाहिए, वो मशीन ही तय करती है। और आखिरी चलते हैं RR, रेस्पिरेटरी रेट। वेंटिलेशन इज मेजर्ड एज मिन्यूट वेंटिलेशन इज द क्लिनिकल सेटिंग्स। तो इसमें जो है श्वसन दर जो होती है वो भी मशीन तय करती है कि व्हाट इज़ द गुड RR, कितना किसी व्यक्ति का कितना रेस्पिरेटरी रेट होना चाहिए। तो हर एज में जो RR होता है वो अलग होता है, जो नीचे आपको चित्र के माध्यम से दिख रहा है। अब मैं एक खास चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि वेंटिलेटर और ऑक्सीजन में क्या अंतर होता है। ऑक्सीजन का एक सिलेंडर होता है और उसको वो पाइप के माध्यम से नाक में लगा दिया जाता है। यदि आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तब आपको ऑक्सीजन दिया जाता है। लेकिन वेंटिलेटर में क्या होता है कि आपकी श्वसन की, और ये जो ऑक्सीजन है ये एक आर्टिफिशियल तरीका है, लेकिन वेंटिलेटर जो है बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से आपको गैस, ऑक्सीजन और एयर सप्लाई आपके हार्ट में की जाती है, जिससे कि आपका जीवन सेफ होता है। ये खास अंतर है इसमें। वेंटिलेटर में हवा और ऑक्सीजन की दोनों की पूर्ति होती है, लेकिन ऑक्सीजन जो है प्राकृतिक, ऑक्सीजन में केवल ऑक्सीजन की पूर्ति होती है, व्यक्ति को श्वास मतलब एयर अपने स्वयं के माध्यम से लेना पड़ता है। तो ऑक्सीजन वेंटिलेशन का ये जो मेन अंतर है मैंने आपको ये बताया है। इसमें जो अंतर जो है मैंने आपको बताया कि ये जो वेंटिलेशन एक नेचुरल प्रोसेस है और ऑक्सीजन का जो प्रोसेस है वो आर्टिफिशियल है। तो अधिकतर मामले आपने देखा होगा इंटेंसिव केयर यूनिट में, गहन चिकित्सा इकाई हिंदी में बोलते हैं, किसी व्यक्ति को ले जाया जाता है, उसको ICU में रखा जाता है और उसको वेंटिलेटर मशीन के माध्यम से ऑक्सीजन और एयर दी जाती है। लेकिन ये ऐसा नहीं कि क्यों कोरोना के मामले में ही ये किसी व्यक्ति को वेंटिलेटर की ज़रूरत होगी। वेंटिलेटर किसी को हार्ट अटैक आता है या किसी को सीरियस इंजरी हो जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है, और भी कई क्रिटिकल डिसीज़ में वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है। आजकल तो डॉक्टर बाद में वेंटिलेटर पे डाल देते हैं, और आपने सुना भी होगा कि कोई व्यक्ति को वेंटिलेटर में ICU में डाल दिया तो इसका मतलब उसको बहुत सारा रुपया लगने वाला है और बहुत सारा धन लगने वाला है, तो लोग भयभीत भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा खासकर वेंटिलेटर की जानकारी थी। वर्तमान में दुनिया में कई देशों में वेंटिलेटर बन रहा है, खासकर USA में, जर्मनी में और जापान में, कोरिया में, ताइवान में, स्विट्जरलैंड में, ठीक है, इटली में, जर्मनी में, ऐसे कई जगह मैन्युफैक्चर ये हो रहा है। लेकिन इनका जो प्रोडक्शन बहुत कम मात्रा में प्रोडक्शन हो रहा है, तो पूरी दुनिया में इसकी वेंटिलेटर की डिमांड हो गई है। मैंने आपका इसका रेट बताया था, इसका रेट 5 लाख 3 लाख से लेकर 10-12 लाख तक का हो सकता है। काफ़ी महंगा ये यंत्र मशीन मिलती है। तो अब फ्रेंड्स, आपसे निवेदन है कि ये जो जानकारी है आपके लिए उपयोगी होगी। मेरा ये निवेदन है आपसे कि आप क्वारंटाइन रहें और जो है आइसोलेशन में रहें, बाहर ना निकलें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, जिससे कि ये कोरोना की जो चेन है ये टूट जाए और पूरे भारत में इसको लाभ मिले और 21 दिन का जो लॉकडाउन है वो सफल होगा। फ्रेंड्स, यदि मेरी जानकारी आपको अच्छी लगेगी, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और
ये जो आइकॉन की